अस्सलाम वालेकुम। जी, तो हमारे पास जो 29 जुलाई को टाइपिंग टेस्ट हुआ है, उसके अंदर जो पैराग्राफ इस्तेमाल हुआ है, वो हमारे पास आ चुका है। तो आज इंशाल्लाह इस वीडियो के अंदर हम इसको पढ़ेंगे और आप लोगों को बताएँगे कि किस तरह आप इस पैरे को एग्ज़ाम के अंदर, टाइपिंग टेस्ट के अंदर अगर इस तरह का कोई पैरा आ जाए या कोई मुश्किल वर्ड आ जाए, तो आपने इसको किस तरह लिखना है। आपने इस पैरे से अपना प्रैक्टिस भी करनी है, अपना ओपिनियन बताना है मुझे कमेंट के अंदर कि ये पैरा जो है आसान है, मुश्किल है, आपको कैसा लगा? और इस पैरे पे जब प्रैक्टिस करें, तो बाद में बताइएगा कि आपकी पहली दफ़ा जब आपने ये पैरे पे प्रैक्टिस की, तो आपकी टाइपिंग स्पीड कितनी आई? और उसके बाद अपना ओपिनियन भी बताइएगा कि ये पैरा आपको कैसा लगता है, आसान लगा, मुश्किल लगा या फिर आपका क्या ओपिनियन है इस पैरे के बारे में? जी, तो जैसा कि आप जानते हैं, मेरा नाम यूनुस भट्टू, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो के अंदर इंशाल्लाह हम यही पैरा का डिस्कस करेंगे। आइए जी, जो देखते हैं सबसे पहले, ये बेसिकली सैमसंग के ऊपर आया है। सैमसंग स्टाइल्स एज़ सैमसंग इज़ अ साउथ कोरियन मल्टीनेशनल मैन्युफैक्चरिंग conglomerate headquartered in सैमसंग डिजिटल सिटी स्वान, साउथ कोरिया। तो ये बेसिकली साउथ कोरिया के अंदर जो सैमसंग है एज कंपनी है, उसके बारे में सैमसंग है, आपने फ़ोन यूज़ किए होंगे, देखे होंगे। इट कंप्राइजेज न्यूमरस एफिलिएटेड बिजनेसेस। वो कहते हैं इसके साथ साथ इसके और भी बिजनेसेस बहुत सारे हैं। मोस्ट ऑफ देम यूनाइटेड अंडर द सैमसंग ब्रांड एंड इज़ द लार्जेस्ट साउथ कोरियन चैबॉल बिजनेस कॉन्ग्लोमेरेट। और वो कह रहे हैं कि सैम जो है ना, उसका साउथ कोरिया का ये सबसे बड़ा जो है ना, कह लें कि एक बिज़नेस की ब्रांच है, बिज़नेस का बहुत बड़ा हब है जो साउथ कोरिया के अंदर ऑपरेट करता है। और जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे चैनल के ऊपर मुकम्मल जो है ना इंटरव्यू की तैयारी, उसके हवाले से मैंने लेक्चर्स अपलोड किए हुए हैं, आप उसको जाके ज़रूर देखिएगा, चेकआउट कीजिएगा, उन सबको सुनिएगा गौर से। और उसके साथ साथ मैं डेली जो भी अब हमारे हो रहे हैं इंटरव्यूज़, उनके अंदर जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, उनको भी मैं आप लोगों के लिए अरेंज कर रहा हूँ, आप उसको भी जाके ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। तो जी, ये उसके बाद शुरू करते हैं। हमारे पास एज़ ऑफ 2020 सैमसंग हैज़ द वर्ल्ड 8 हाईएस्ट ब्रांड वैल्यू। तो जो साउथ कोरिया के अंदर सैमसंग है ना, ये दुनिया के अंदर 8वां बड़ा ब्रांड था, जो सन 2020 के अंदर, मतलब इसकी जो वैल्यू थी ना, ब्रांड वैल्यू की, सबसे ज़्यादा जो महंगा ब्रांड था, उस हवाले से उस लिस्ट में ये 8वें नंबर पर था। Samsung was founded by Lee Byung-chul in 1938 as a trading company। तो जो सैमसंग है ना, ये एज अ ट्रेडिंग कंपनी शुरू हुई थी। कब शुरू हुई थी? 1938 में। ओवर द नेक्स्ट 3 decades द ग्रुप डाइवर्सिफाइड इनटू एरिया इंक्लूडिंग फूड प्रोसेसिंग, टेक्सटाइल्स, इंश्योरेंस, सिक्योरिटीज़ एंड रिटेल। देखें जी, एक ब्रांड सैमसंग जिसको हम जानते हैं सिर्फ और सिर्फ एज अ मोबाइल फ़ोन से, वो पहले शुरू हुआ था एज अ, देख लें आप कितनी चेंज होती है, एज़ अ ट्रेडिंग कंपनी हुई। उसके बाद वो अपने आप को उसने डाइवर्सिफ़ाई किया, किन एरियाज़ में? फूड प्रोसेसिंग में, टेक्सटाइल्स के अंदर, इंश्योरेंस के अंदर, सिक्योरिटीज़ के अंदर, रिटेल्स के अंदर। सैमसंग एंटर्ड इन द इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री इन द लेट 1960s। 1960 के बाद, मतलब 22 साल तक वो दूसरे कामों में लगा रहा। एंड द कंस्ट्रक्शन, और उसने कंस्ट्रक्शन में भी काम किया। एंड शिप बिल्डिंग, और जो हमारे पास शिप्स होती है ना, उनको बनाने में, बड़े बड़े बैरी जहाज़ इंडस्ट्रीज़ में। इन द मिड 1970 दीज एरियाज वुड ड्राइव इट्स सब्सिक्वेंट ग्रोथ। और उन्होंने अपने सब्सिक्वेंट ग्रोथ भी की। फॉलोइंग लीज डेथ इन 1987 सैमसंग वाज सेपरेटेड इनटू 5 बिजनेस ग्रुप। तो वो कह रहे हैं 1987 के अंदर जो सैमसंग था, वो 5 मुख्तलिफ ग्रुप्स में तकसीम हो गया। सैमसंग ग्रुप, उसके बाद शिन सिजाई ग्रुप, सीजे ग्रुप एंड हंसल ग्रुप एंड जोंग एंड ग्रुप। नोटेबल सैमसंग इंडस्ट्रियल एफिलिएट्स include Samsung Electronics, the world largest information technology company, consumer electronics maker and chip maker, measured by 2017 revenue. Samsung Heavy Industry, the world second largest shipbuilder, measured by 2010। वो कह रहे हैं कि जो सैमसंग है ना, ये दुनिया की सबसे बड़ी जो है ना शिप कंपनी है, शिप बिल्डर हैं, जो शिप्स बनाते हैं, जो बैरी जहाज़ बनाते हैं और जितने बड़े यॉट्स बनाते हैं, उनके अंदर दुनिया के अंदर सेकंड नंबर पर था सन 2017 तक। देखिए, 1939 में शुरू हुआ, 1960 के अंदर आकर उसने अपने आप को डाइवर्सिफ़ाई किया, और 1900 जनाब आके 87 के अंदर आके वो मेन 5 ग्रुप्स में रह गया। और 5 ग्रुप्स के अंदर आकर वो फिर भी वो दुनिया के अंदर सेकंड नंबर पर लार्जेस्ट था शिप बिल्डर के अंदर। एंड सैमसंग इंजीनियरिंग एंड सैमसंग C&T कॉर्पोरेशन रिस्पेक्टिवली द वर्ल्ड 30th एंड 36 लार्जेस्ट कंस्ट्रक्शंस कंपनीज। वो कह रहे हैं कि जी, इसके बाद ये 13वें नंबर पर भी था, किसके अंदर था?
जो 13वें नंबर पर हमारे पास सैमसंग इंजीनियरिंग के अंदर था, एंड सैमसंग C&T के अंदर हमारे पास 36 नंबर पर था। अदर नोटेबल सब्सिडरीज इंक्लूडिंग सैमसंग लाइफ इंश्योरेंस, द वर्ल्ड 14th लार्जेस्ट लाइफ इंश्योरेंस कंपनी, और वो 14वें नंबर पर था दुनिया के अंदर सबसे बड़ी इंश्योरेंस कंपनी के तौर पर भी। सैमसंग एवरलैंड ऑपरेटर ऑफ एवरलैंड रिजॉर्ट, द ओल्डेस्ट थीम पार्क इन द साउथ कोरिया, और ये सबसे पुरानी जो है ना साउथ कोरिया के अंदर इसके नाम से सैमसंग एवरलैंड पार्क भी मौजूद है। एंड चीफ वर्ल्ड वाइड द वर्ल्ड 15th लार्जेस्ट एडवर्टाइजिंग एजेंसी एज मेड बाई 2012 रेवेन्यू। तो ये जी हमारे पास उसके साथ वगैरह जी 15वें नंबर पर जो एडवर्टाइजिंग एजेंसी है ना लार्जेस्ट, वो भी सन 2012 तक ये रही है, मेड बाय सन 2012 रेवेन्यूज़। तो ये देखें जी, ये था हमारे पास आज का पैराग्राफ। अब ये मेरे हिसाब से जो बाकी पैरे हो रहे हैं उनसे ज़रा सा मुश्किल था। क्यों? क्योंकि इसमें ये देखें ना, इंजीनियरिंग है, बड़े बड़े सब्सिडरीज़ है, और भी जितने ये वर्ड्स हैं जिसमें हमारे पास शिप बिल्डर है, उसके बाद जी इलेक्ट्रॉनिक्स है, उसके बाद सेपरेटेड है, शिन सजाए है, ये ऐसे वर्ड्स हैं, इतने मुश्किल नहीं है, लेकिन ये कन्फ्यूजन वाले ज़रूर हैं क्योंकि आपने इनको पहले कभी इस्तेमाल नहीं किया, पहले कभी रूटीन के यूज़ में, जैसे गुड है, बैड है, एफिशिएंट है, या बाकी जो वर्ड्स हैं, वाज है, इन है, ऑन है, इंडस्ट्री है, ये बेसिकली वर्ड्स आपने यूज़ किए होंगे, देखे होंगे। लेकिन जो नए वर्ड आते हैं जिनके स्पेलिंग आपने पहले कभी नहीं देखे होंगे, तो फिर इस तरह के वर्ड्स आप लोगों के लिए कन्फ्यूजन क्रिएट करते हैं, आप लोगों को परेशान करते हैं एग्ज़ाम्स के अंदर, आप लोगों को वहाँ पर टेंशन दे रहे होते हैं। तो ये मेरे लिहाज से 100 में से तकरीबन 65 या 70% तक मुश्किल पैरा था। बिल्कुल ऐसा कह लें कि नामुमकिन वाली बात नहीं है, लेकिन ये पैराग्राफ जो था मुश्किल ज़रूर था। इसके अंदर मेरी जो असेसमेंट है उसके हिसाब से अगर बाकी में अगर 100 में से 70 बच्चा पास हो रहा है, तो यहाँ पर 100 में से 50 बच्चा पास हुआ होगा। तो मतलब यहाँ पर जो पास होने की रेशियो वो कम होगी, क्योंकि ये पैरा ज़रा सा बाकियों के हिसाब से मुश्किल है। मुश्किल होने की वजह ये है कि नई नई टर्म्स हैं, जैसे ब्यूंग चुल है, दरमियान में हमारे पास स्पेस भी है, फिर ये कोरियन चाबॉल है, बिजनेस कॉन्ग्लोमेरेट है, न्यूमरस है। तो इस तरह ये वर्ड्स भी थोड़े से, इनकी स्पेलिंग भी ज़्यादा है, लंबे वर्ड्स भी हैं, और उसके साथ साथ ये जो वर्ड्स हैं ये आपने पहली दफ़ा देखे होंगे, ज़रा से कन्फ्यूजन भी क्रिएट कर रहे होते हैं। तो आपने परेशान नहीं होना, आप लोग जितनी ज़्यादा हो सके प्रैक्टिस करें। अब जो ज़्यादा से ज़्यादा पैरे आ रहे हैं वो आ रहे हैं डॉन न्यूज़पेपर से, तो आपने डॉन न्यूज़पेपर को छोड़ना नहीं है, वहाँ से आप पैरे डेली के जो ओपिनियंस होते हैं उनको पिक करना है, और आपने अपने टाइपिंग मास्टर के अंदर, टाइपिंग मास्टर प्रो के अंदर, या जौन से आपके पास क्रैक वर्जन में है उसके अंदर आप ऐड करें, और डेली की डेली प्रैक्टिस करें, डेली प्रैक्टिस करें, ताकि आपकी जो है ना प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। तो ये बात सही है, आपको वहाँ पर जाके आपको कोई टेंशन ना हो, आप वहाँ पर जाके कोई कन्फ्यूजन ना क्रिएट कर सके अपने लिए। और मेरी सबसे बड़ी हिदायत आपको ये है कि आप जब एग्ज़ाम में जाएँ, टाइपिंग टेस्ट में जाएँ, तो आप जाके सबसे पहले एक स्क्रीन पढ़ा करें, ताकि आपको पता चल जाए कौन से वर्ड मुश्किल हैं, कौन से स्किप करने हैं, कौन से नहीं स्किप करने। और उसके साथ साथ आप ये देख लिया करें कि क्या कैप्स लॉक ऑन है या नहीं है। सम टाइम बच्चे टाइपिंग जाते शुरू कर देते हैं, और जो कैप्स लॉक है वो ऑन होता है, एक आध लाइन लिखने के बाद उन्हें परेशानी हो रही होती है, और वो जाकर सबसे बड़ी गलती कर लेते हैं अपना टाइम ज़ाया करने की। जब आपके पास 20 सेकंड भी पहले ज़ाया हो जाए ना, तो फिर आपके ऊपर एक प्रेशर बन जाता है। प्रेशर जब बनता है तो फिर आप मज़ीद गलतियाँ करते हैं और मज़ीद टेंशन में आते हैं। तो आपने क्या करना है, आपने अपनी प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करनी है, और ऐसी गलतियाँ दोबारा नहीं करनी जो आपको परेशान करें एग्ज़ाम के अंदर जाकर। जी, तो ये था हमारे पास आज का पैराग्राफ। इंशाल्लाह इस तरह मैं आप लोगों के लिए नए पैराग्राफ लाता रहूँगा। दुआ में याद रखिएगा। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफ़िज़।